To be here amongst all of you after getting stuck at home for 18 months. Minimize the impact of COVID-19. Let's give a big round of applause to Athar Aryan Bhai and his entire team for putting this show together. He does this every year selflessly, brings all of us together to celebrate, and he always has a good cause attached to everything he does. So thank you so much for doing everything you do for our community. And I just want to wish all of you a very safe summer. And thank you so much for coming out. Stay safe, enjoy the rest of the summer. So let's see if I have Safdar Hussain here. Jashn-e-Azadi Mubarak. And Aryan Bhai said, my name is Safdar Hussain, and I'm your Ontario Liberal candidate for the beautiful riding of Brampton Centre. Again, thank you so much, and hopefully you guys have a lot of fun tonight. And especially Haleem. I believe Haleem is on the way. Thank you, Assalamualaikum. Thank you, Safdar Bhai, for coming. Abhi ghote lagane Haleem ko, aise nahi aani Haleem. All right, so when we're talking about our political leaders, we can also talk about jo hamare yahan pe jitna hum Pakistan se mohabbat karte hain, yahan pe bahut sare hamare aise officers hain jo utni hi mohabbat Canada se karte hain aur Canada mein serve kar rahe hain. और हमारी कम्युनिटी को एक बहुत अच्छा और जबरदस्त किस्म का नाम दे रहे हैं. तो आई हैव अ फ्रेंड मीर लोधी हियर. डू आई सी मीर लोधी हियर? मुझे एक नजर आ रहा है मीर वो लोधी. सो ब्रो, हम कैसे ही इवनिंग हो सकती है आपके बगैर. राइट हियर, सो वी हैव आवर कम्युनिटी रिलेशंस ऑफिसर फ्रॉम टोरंटो पुलिस राइट नाउ, मीर लोधी. अस्सलाम वालेकुम एंड पाकिस्तान जिंदाबाद. I'm the Toronto police officer, South and West Asian liaison officer, and I'm working with Athar and everybody here for the Pakistani Film Festival, and I hope to see all of you there. Thank you. और अभी आप जो gathering सब की है, ये demonstrate करती है कि he is the true leader, and हमें और भी अपने youth को आगे लेकर आना है. हमारे पास एक program है Voice of Canadian Citizen के नाम से, और 49 city के chapters हैं. I want our youth to participate in 49 cities across Canada. So please join us. It's called Voice of Canadian Citizen. We have chapter in every city. So please come and join. And we are celebrating 75th Independence Day of Pakistan. Pakistan Zindabad. Thank you very much. Okay, so now what we have been waiting for is the entertainment portion of tonight. Can we hear from the crowd how much you guys want to hear music? Live music! Let's call our very own Farhan! Purani ji, aur gitaar, mohalle hi wo chal, aur mere yaar, wo raaton ko jaagna, subah ghar jaana, वो सिगरेट पीना गली में, वो करना दांतों को घड़ी घड़ी सा, पहुंचना कॉल है हमेशा ले, वो कहना सर का गरम पानी, वो बाहर जाके
हमेशा कहना यहाँ का सिस्टम एक है खराब। वो जाते कैंटीन में पैसे बचा के वो गाने गाना यारों के साथ। बस यादे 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 हैं जाने छोटी छोटी बातें हैं जानी हैं। बस यादे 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 हैं जानी हैं छोटी छोटी बातें हैं जानी हैं। बस यादे। Good evening, everyone. I'm very glad to come out and I see the people are enjoying going back to their lives, normal lives. We can see each other again, not virtually. Happy Independence, Pakistani Independence Day. We will celebrate next year with the 75 years. So we are getting close, 74 years today. Enjoy, celebrate, and please keep an eye so that we don't get locked again. Good night. Hi everyone, assalamu alaikum, jashn e azadi mubarak ho. Actually, khas baat ye hai ki jo mere haath mein jhanda hai ye 4 generations purana hai. Ye dekh rahe hain, ye meri dadi jab Muslim League mein Pakistan ban raha tha, then she made it with hand. Aap dekh rahe hain haath se bana hua hai pura. और ये बहुत स्पेशल है और ये उन्होंने मुझे डोनेट किया था. शी इज़ नॉट एनी मोर, अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए, बट शी गिव मी और बोला था कि इसको बहुत हिफाजत से रखना. तो ये कनाडा आ गया है, तो कनाडा आ गया है. पाकिस्तान जिंदाबाद.
थैंक यू बोलने के साथ साथ अभी शो में जो है वो सही एनर्जी आने वाली है। रात 12 बजने वाले हैं और जब 14th अगस्त स्टार्ट होगा तो मैं कहता हूँ हर दिल जिसमें पाकिस्तान बसता है वो जोर से बोलेगा, जरा जोर से बोलो, पाकिस्तान, पाकिस्तान। राइट नाउ वी विल बी मूविंग टुवर्ड्स द काउंटडाउन और एक साथ हम आवाज होके, ना कि सिर्फ हमने मिसेस सागा को बताना है कि ये पाकिस्तान का खूबसूरत सा यौम आजादी है, बल्कि पूरे कनाडा तक हमारी आवाज गूंजनी चाहिए, आवाज जानी चाहिए। आर यू गाइस विद अस राइट नाउ? मेक सम नॉइज। पीछे वाले लोग जरा, आप लोग भी मुझे पता है हलीम खाने आए हैं, लेकिन जरा हलीम से पहले थोड़ी सी अपनी एनर्जी भी लगा लें। सो काउंटडाउन इज अबाउट टू स्टार्ट, स्टार्ट स्टार्ट। कोई तो रोक लो, कोई तो स्टार्ट कर लो, चले जी। Let's start now. 360 बहुत बहुत शुक्रिया आपका, इंशाल्लाह फिर बात होती रहेगी आपसे। 360 का कवर करने का अर्शद भट्टी साहब का, आरिफ भाई आपका और साबिर गाया हर जगह मौजूद होते हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन आप देखें लोग जो है वो हलीम इस तरीके से बढ़ा जा रहा है यहाँ पर। ये आज जश्न आज़ादी के सिलसिले में ये प्रोग्राम है और ये जो सारे वॉलंटियर्स हैं यहाँ पर देखें आप, बहुत जांफिशानी से इन्होंने काम किया है और यहाँ बड़ी एक लंबी लाइन और बड़ी कतार लगी हुई है और ये सारे पाकिस्तान के देखें आप फ्लैग्स पहने हुए हैं। मैं एक खा चुका हूँ, दूसरी भी खाऊंगा। लेकिन सर बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा प्रोग्राम है और इंजॉय किया, बहुत इंजॉय किया। कम्युनिटी को काफ़ी गैदर किया है, कम्युनिटी गैदर किया माशाल्लाह अथर भाई ने और बस मज़ा आ रहा है। आज का प्रोग्राम देख के माशाल्लाह ऐसा लग रहा है कि हम लोग कोविड आया ही नहीं था और जिस हिसाब से लोग जितने जोश और खरोश से यहाँ पे आए हुए उसको देख के वाकई में लगता है कि हम अभी भी पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। और आप तमाम लोगों को 14 अगस्त यौम आज़ादी मुबारक हो, जश्न आज़ादी मुबारक हो सबको। आइए हलीम खाइए, इंजॉय करिए। अब हलीम तो खा रहे हैं इधर और हम चाह रहे हैं कि जनाब इस हलीम के हवाले से और आज के प्रोग्राम के हवाले से कुछ आपके तासुरात दें, तो क्या कहना चाहेंगे सर? तासुरात ये कि बड़ा ज़बरदस्त इवेंट हुआ है माशाल्लाह से, बहुत सारे लोग आए, बड़ी खुशी हुई। कोविड के बाद ये बड़ा ज़रूरी था करना तो, और हलीम तो 14 अगस्त हमारा पाकिस्तान का आपको पता ना है। डेफिनेटली सर हमने कराची बना दिया, पूरा कराची के माहौल की बात कर रहे हैं अब हम, कराची हाईवे कढ़ाई पे इस वक्त यहाँ पे मौजूद। नहीं मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ, ये देखिए कि हमारा क्राउड माशाल्लाह यहाँ पर इतना ज़बरदस्त आया है और सब लोग इतनी फुल एनर्जी के साथ आए हैं तो हम लोग भी एक्साइटेड हो गए हैं। तो मतलब ऊपर से वो हलीम खा के तो और ज़्यादा एनर्जी तो खैर इसके बाद अलग ही आई है। आप लोग इन्जॉय कीजिए ज़रूर।
एवरीथिंग इज सो गुड, बहुत अच्छा लग रहा है जी। पाकिस्तान जिंदाबाद, बहुत जबरदस्त लग रहा है। और मैं सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि कोई भी मास्क नहीं पहना हुआ, इस बात में एक अपनी खूबसूरती है, इस बात की बहुत अपनी एक खूबसूरती है कि लेकर आए ना, वो भी उतार दिया उन्होंने भी। भाई मेरी जेब में भी मास्क है, कोई यहाँ मास्क नहीं पहना हुआ है, कोई मास्क पहनते नहीं है हम लोग भाई, बहुत खूबसूरत बात है। Assalamu alaikum, how's everyone doing? You guys are missing out if you're not here yet. We've had such a blast hosting this event with so many talented artists, coordinators, and Aryan himself and the CPN team. Thanks to Sabri Gaya for this whole coverage. I'm gonna give it off to Mona. Mona, do you want to see? Main to yahan par aayi hu 14 agast manane aayi hu aur bahut acha program hai और हर साल होता है और हम बहुत एंजॉय करते हैं। और पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद। और यहाँ पे हम आए पाकिस्तान जश्न आज़ादी मनाने के लिए। और कनाडा में ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है जो सीपीएन की टीम आर्यन हमेशा हर साल करते हैं, और लाइव हलीम भी यहाँ पे है। पाकिस्तान जिंदाबाद। सर आप बड़े जबरदस्त एंजॉय कर रहे हैं, बड़ा मजा आ रहा है, बहुत एंजॉय कर रहे हैं, बहुत एंजॉय कर रहे हैं। एंजॉयमेंट, फुल टाइम एंजॉयमेंट। सर क्यों आया सर? 14th August पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे, सर आना तो जरूर है। तो पाकिस्तान जिंदाबाद। क्या कहेंगे बहन आप? आजादी मुबारक सबको। पाकिस्तान जिंदाबाद। लॉन्ग लाइफ पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम आई फीलिंग लाइक आई एम होम। थैंक यू। Proud to be Pakistani. Sir, Pakistan zindabad. Pakistan zindabad. Pakistan zindabad. पर आपकी और आपकी टीम को बहुत बहुत मुबारकबाद। बहुत शुक्रिया सर। और सबसे पहली बात ये कि पाकिस्तान का जश्न मैंने और जगह भी देखा है जी, लेकिन जिस जोश और खरोश जो यहाँ पर नजर आया है मुझे वो बड़ा कम नजर आता है। लोगों की पार्टिसिपेशन बहुत है जी। जी तो क्या वजूहत है इसकी? सर सबसे पहले तो आप जैसे लोगों की मोहब्बत है जो आते हैं और सपोर्ट करते हैं, क्योंकि ये इवेंट हमेशा जो है ना कम्युनिटी इवेंट है, तो ये कोई कमर्शियल इवेंट नहीं है, कोई टिकटेड इवेंट नहीं है, कोई स्पॉन्सर्ड इवेंट नहीं है। और माशाल्लाह कोशिश ये है कि जो हम वहाँ पे पाकिस्तान में तजर्बे होते हैं, हलीम बनानी, हलवा पूरी बना, तो शहरी में हलवा पूरी करते हैं, तो हमने कहा 14 अगस्त में हम हलीम बना लें कि हमारे बच्चों को जो है ना थोड़ा सा वो फील हो कि कम्युनिटी का क्या होती है, एहसास क्या होता है हमारी कम्युनिटी का। तो हमने अपने पॉलिटिकल लीडर्स को भी बुलाया, हमने यहाँ पे एंटी बुलिंग के लिए अपने पाकिस्तानी बाइकर ग्रुप्स को भी बुलाया, हमने पुलिस ऑफिसर्स को भी बुलाया। तो हमने कहा हमारे बच्चों को बिलोंगिंग का एहसास हो कि जी हम अकेले नहीं हैं यहाँ पे, और यही यहाँ पे हो रहा है। सब मिलके खुद ही हलीम बना रहे हैं। देखें आप, मेरे इवेंट चाहे आप कह लें मेरा है, लेकिन काम मैं नहीं कर रहा हूँ, ये खुद ही कम्युनिटी, आप जैसे लोग खुद ही हलीम ला रहे हैं, बना रहे हैं, बांट रहे हैं, खा रहे हैं, चल रही है। नहीं, मैंने देखा बहुत सारे नौजवानों ने आके तस्वीर खिंचवाई है। बिल्कुल हाँ, क्योंकि उन्होंने देखा नहीं कि भाई ये पहले कैसे लगता है घोटा ना। मोस्ट इम्पोर्टेंट सर, इसी तरह हम अपने कल्चर स्प्रेड करेंगे जब हम उनको दिखाएंगे कि है क्या ये द जॉय ऑफ इट। मैंने देखा कि नौजवान लड़कियां आ रही थी। बिल्कुल, जज्बा देखा बड़ा। बिल्कुल जनाब, आगे बड़ा जोश में थे सारे। बिल्कुल। और सर हमने तकरीबन कोई 250 का हमारा गोल था बैग जमा करने का, यहाँ 21 डिवीजन पुलिस के साथ, तो वो हम तकरीबन 350 से 400 तक पहुंच चुके हैं। ये हमारी कम्युनिटी की मोहब्बत है सर। सर कम्युनिटी तो माशाल्लाह इतनी बेहतरीन है हमारी कि देखिए हम जब शहरी ड्राइव करते हैं तो हमारा 1000 टॉयज का होता है गोल कि अपने बच्चों को टॉयज दें, तो हम 1200, 1500, 2000 पहुंच जाते हैं। पिछले साल हमारा जो गोल था वो OPP ओरिलिया के साथ, उन्होंने हमें रिक्वेस्ट की थी कि हमें 100 जूते चाहिए बच्चों के लिए, तो हमने यही 14 अगस्त की नाइट मनाई थी उनके साथ, और हमने कुछ 350 के करीब लेके गए, तो आज हमें 250 थे और अभी हम 400 मैक्स कर गए यहाँ पे। तो ये हमारी कम्युनिटी है सर, ये हाजिर है काम करने के लिए, आप इनको बोलें कर। नहीं, दूसरी बात ये है कि आर्यन मैं देख रहा हूँ कि ना सिर्फ ये कि एक डोनेशन का प्रोग्राम हुआ है, चैरिटेबल प्रोग्राम हो गया, हलीम को लोग एंजॉय कर रहे हैं, फिर तीसरी बात ये जो आपने आज कौमी नगमे बजवाए ना यहाँ पर, दैट्स अमेजिंग। लोगों को मैं देख रहा हूँ सर, बिल्कुल जज्बात है हमारा, हमारी पहचान यही है, हम कुछ भी कर लें ये हमारी पहचान है, और हमारे बच्चों में इस पहचान की खुशी होनी चाहिए, ऑनर होना चाहिए, क्योंकि जब बच्चे देखते हैं ना कि हम इंजॉय कर रहे हैं तो वो फिर इसमें जो है ना प्राउड महसूस करते हैं, और हमें यही चाहिए कि हमारे बच्चे आगे बढ़कर जिन्होंने इस मुल्क की भाग दौड़ संभालनी है, हमें संभालना है, वो एक प्राउड कैनेडियन पाकिस्तानी बने। बहुत बहुत शुक्रिया, और उम्मीद कर रहे हैं कि आप ऐसे खूबसूरत प्रोग्राम सजाते रहेंगे और कम्युनिटी को इस तरीके से गैदर करते रहेंगे, और मैं तो आपको हर जगह देखता हूँ, आई रियली प्राउड ऑफ यू।
कि आप जैसे लोग इस कम्युनिटी के अंदर मौजूद हैं और आगे बढ़ के काम करते हैं। सर आपकी मोहब्बत और ऑनर है, बहुत शुक्रिया आपका आने का, आप सपोर्ट करते रहे और इंशाल्लाह इसी तरह चलते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आर्यन। जी अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए आपने बड़ा जबरदस्त हलीम निकाला है, करौड़ी से निकाले करौड़ी। और पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे के साथ होना चाहिए सर, पाकिस्तान जिंदाबाद। आमिर भाई मैं देख रहा हूँ आप से बहुत मेहनत कर रहे हैं माशाल्लाह से, मतलब खुद कम खा रहे हैं, लोगों को ज्यादा खिला रहे हैं, यही काम है हमारा। अच्छा। मेहनत करना है और दूसरों की खिदमत करना है, कम्युनिटी के लिए काम करना है, यही होता है हमारा। पाकिस्तान डे को कैसे मनाने, आज का पाकिस्तान डे क्या डिफरेंट है? देखें एक तो कोविड के बाद हुआ है तो लोग बाहर इसीलिए आ गए आज यहाँ पर, जब गवर्नमेंट ने चीज़ें खोल दी हैं और लोगों के अंदर एक जज्बात है। 1.5 साल से तकरीबन जो है सब लोग घरों में बैठे हुए थे और ये 14 अगस्त हमारे लिए एक मौका आया कि हम यहाँ आके जो है कनाडा में खासकर जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि अपने मुल्क की याद जो है यहाँ ताज़ा करें। ज़बरदस्त। तो और उम्मीद कर रहे हैं कि आप लोग अगले साल भी इसी तरह की महफिलें सजाते रहेंगे और कम्युनिटी को बाहर निकालें, बड़ा जरूरी है, बहुत जरूरी है। बिल्कुल। और आप लोग यहाँ पर हैं, सब देख रहे हैं जो माहौल है आपके सामने, बगैर मास्क का माहौल है जिंदाबाद। मास्क हमारे पास है, सबके पास है, सिर्फ ये इंटरव्यू के लिए इन्होंने उतारा है वरना लगाया हुआ था इन्होंने। मास्क मेरे पास है, इन्होंने कहा इंटरव्यू लेने है तो मैंने कहा दिखाना जरूरी है, अदरवाइज मास्क। चले सब मेरे बहन भाइयों को पाकिस्तान का ये दिन मुबारक हो। आज भी देखो जुमे का दिन है, पाकिस्तान भी हमें जुमे के दिन को मिला था, तो सब मेरे बहन भाइयों को बहुत बहुत मुबारक पाकिस्तान की बर्थडे के ऊपर। अल्लाह ताला आप सबको खुशियां दे, सलामत रखे, खुशियां बांटने की तौफीक दे, सबसे बड़ी यही बात होती है। अपने लिए तो सारे जीते हैं ना, जियो किसी और के लिए यार। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो नाज़रीन हमारे पास ब्रैम्पटन सेंटर से एक राइडिंग का नया नया मुकाबला और एक ऐसे शख्स को ने वहाँ से जो है ना इरादा किया है इस दफ़ा लिबरल पार्टी की तरफ से इलेक्शन लड़ने का, और आज वो इस 14 अगस्त के खूबसूरत प्रोग्राम के अंदर भी हमारे साथ शामिल हैं और सब लोग उनको जानते हैं। शफकत भाई हमारे हर दिल अजीज आदमी हैं और सारी दुनिया इनको जानती है, ज़बरदस्त वॉलंटियर हैं, पाकिस्तान कम्युनिटी के लिए बहुत सारे प्रोग्राम इन्होंने खुद भी मुरतब किए हैं और पाकिस्तान कम्युनिटी का बड़ा नाम है। शफकत बहुत बहुत शुक्रिया, एक तो टोरंटो 360 के प्रोग्राम के ऊपर और 14 अगस्त के दिन को आपकी भी मुबारकबाद। बहुत सर बहुत शुक्रिया सब देखने वालों का, मेरी तरफ से पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे बहुत बहुत मुबारक हो, बड़ा खुशी का दिन है और जिस तरह से यहाँ गहमा गहमी है, इट्स स्पीक्स अ लॉट के बच्चे हैं, फैमिलीज हैं, रात के 1-1.5 बजे यहाँ पर आए हुए हैं, तो दैट टेल्स यू के हाउ मच दे हैव अ लव फॉर देयर कंट्री ऑफ ओरिजिन। तो नहीं आप लोग खुद जो है हमारे लिए बड़ी प्राउड फीलिंग है कि लीडरशिप है हमारे पास पाकिस्तान के, ये प्रोग्राम ऐसे तो नहीं सजाए जाते, उसके पीछे लीडर्स काम करते हैं, एंड रियली प्राउड ऑफ यू और बड़ी उम्मीद करते हैं कि आप आने वाले इलेक्शन में बड़ा ज़बरदस्त रोल करेंगे। तो क्या प्रोग्राम, क्या मैसेज देंगे आज पाकिस्तान के? इंशाल्लाह आरिफ भाई बहुत शुक्रिया, मैं मुबारकबाद दूंगा यहाँ के ऑर्गेनाइजर को, अतर आर्यन, उमराना उमैर साहब को, कि उन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया कम्युनिटी के लिए, लोगों के जज्बात उनका कल्चर सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो आई थिंक इट्स एन अमेजिंग, इंजॉय करें इसको। कोविड की सिचुएशन है, हेल्थ सेफ्टी को उसको प्रोटोकॉल का ख्याल रखें और साथ में अपकमिंग इलेक्शन में ब्रैम्पटन सेंटर की राइडिंग से मैं कैंडिडेट हूँ लिबरल पार्टी का, तो आपकी हेल्प चाहिए, फाइनेंशियल हेल्प, वॉलंटियर आई नीड अ लॉट, तो उसके लिए जो है ना आई वुड अप्रिशिएट इफ यू कैन रीच आउट। बहुत बहुत शुक्रिया शफकत, और उम्मीद इंजॉय करें, आपको भी पाकिस्तान डे मुबारकबाद और तमाम पाकिस्तान कम्युनिटी को, थैंक यू सर, थैंक यू। अच्छा पाकिस्तान जिंदाबाद जी, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो नाज़रीन आप देख रहे हैं कि 14 अगस्त की जो ये प्रोग्राम हो रहा है उसकी खुशियां और एक भंगड़ा जोरदार तरीके से मनाया जा रहा है और 14 अगस्त का भंगड़ा डाला जा रहा है, प्रोग्राम अपने इख्तिताम की तरफ जा रहा है। इस ऑर्गेनाइज़र ने आज का इस प्रोग्राम को बहुत खूबसूरत तरीके से सजाया, तमाम लोग जो इस प्रोग्राम को सजाने वाले हैं, ख़ास तौर पे ये जो कराची हाईवे कढ़ाई वाले हैं, इन्होंने इस प्रोग्राम को सजाया था, और मैं पाकिस्तान कम्युनिटी का जो जोश और खरोश यहाँ पर नज़र आ रहा है वो देखने से ताल्लुक़ रखता है, और एक ज़ोरदार तरीके से, एक ज़बरदस्त तरीके से लोग जो है यहाँ पर इंजॉय कर रहे हैं और सभी, और लगता ही है कि बिलों के घर का गाना जरूर गाया जा रहा है लेकिन कोई बिलों के घर जाने के लिए तैयार नहीं है। तो नाज़रीन इंशाल्लाह मैं और साबिर गाया को इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह ताला 14 अगस्त के फिर किसी प्रोग्राम के साथ फिर हाजिर होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।
Assalamualaikum everyone, this is Mavish Vakar. अब 14 अगस्त का दिन स्टार्ट हो चुका है और मैं समझती हूँ कि जो हमारी पाकिस्तानी कम्युनिटी है वो हमेशा सेलिब्रेशन में बहुत आगे आगे रहती है. जो हमारा पाकिस्तान है हम उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और मेरे साथ इस वक्त रिजवान पाशा साहब मौजूद है जिनके घर से आज के जो दिन के अवेंट्स हैं, कल भी बहुत सारे इवेंट हुए लेकिन 14 अगस्त का जो हमारी सुबह की जो इब्तिदा है वो इनके घर से हो रही है. यहाँ पर फ्लैग रेजिंग सेरेमनी हो रही है तो चले इनसे हम बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. बहुत बहुत शुक्रिया महविश. जिस तरह महविश ने भी बताया कि 14 अगस्त का, बिल्कुल जी, हम 14 अगस्त का जश्न आज़ादी मना रहे हैं और अभी थोड़ी देर के बाद फ्लैग रेजिंग सेरेमनी होगी और बाकी लोग आए हुए हैं तो इंशाल्लाह नाश्ते के बाद फौरी तौर पर हम सेरेमनी का आगाज़ करेंगे. अच्छा पाशा साहब, आप मुझे ये बताएं कि आज का दिन आपने ये जो इवेंट है ये स्पेशली डेडिकेट किया है किसी के लिए, तो उनके लिए आप कुछ कहना चाहेंगे? जी जी बिल्कुल. 14 अगस्त के साथ साथ हमने ये दिल मोहम्मद साहब के लिए, जिनका गुज़िश्ता इसी महीने इंतकाल हुआ है, तो उनके लिए भी सारे लोग जमा हैं तो उनके लिए भी ज़ार अफसोस, और पूरा तकरीबन हमने आधा प्रोग्राम उनके लिए डेडिकेट किया है तो उसके हवाले से भी बातें होंगी इंशाल्लाह. दैट्स वंडरफुल. और फ्लैग सेरेमनी जो है वो वहाँ पे होने जा रही है तो आप मुझे बताएं पाकिस्तान का जो फ्लैग है उसके क्या मायने हैं आपके लिए? जी बिल्कुल. देखें, हम दयार गैर में रहते हैं, परदेश में रहते हैं, ये भी हमारा अपना मुल्क है लेकिन इसके साथ साथ जहाँ से हम आए हैं वो हमारा असल वतन है. तो जब भी इस तरह के मौके आते हैं तो हम बड़ी खुशी के साथ वो दिन मनाते हैं. तो सबसे अहम जो है उसमें फ्लैग सेरेमनी होती है, केक कटिंग और दूसरी चीज़ें भी उसके साथ साथ होती हैं लेकिन फ्लैग सेरेमनी जो है उसका सबसे अहम रोल होता है. तो वो इंशाल्लाह हम करने जा रहे हैं थोड़ी देर में. कुछ देना चाहेंगे आप हमारे व्यूअर्स को? मैं ये कि सब दोस्तों को, देखने वालों को, सुनने वालों को जश्न आज़ादी मुबारक, पाकिस्तान हैप्पी इंडिपेंडेंस डे. बस मैसेज ये कि प्लीज़ जो यूनिटी है, जो इत्तफाक है, इसको आप ग्रो करें, इसको साथ लेके चलें और मिलजुल के इस कम्युनिटी को प्रमोट करें. जहां अपने सर्कल में रह के आप कर सकते हैं ज़रूर करें. आप कोई मैसेज देना चाहेंगे हमारे व्यूअर्स को जो अभी हमें वॉच कर रहे हैं? पाकिस्तान आज उसका यौम आज़ादी है तो मेरी तरफ से पूरी पाकिस्तानी कम्युनिटी में, सागा एरन मिल्स में जहाँ पे मैं लिबरल कैंडिडेट और प्रोविंशियल, उनको बहुत बहुत यौम आज़ादी मुबारक और पूरे ओंटेरियो कैनेडा और पूरे पाकिस्तानी जहाँ भी दुनिया में रह रहे हैं मेरी तरफ से बहुत बहुत यौम आज़ादी मुबारक. खलीद, अभी ये हमारे इवेंट स्टार्ट हो गए हैं, इट्स रियली ग्रेट कि हमारी इतनी सारी कम्युनिटी यहाँ पे आई है. सो कैन यू टेल मी व्हाट डज पाकिस्तानी फ्लैग मीन टू यू? इट मीन्स अ सिंबल ऑफ यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन. एज Qaid Azam Muhammad Ali Jinnah once said that, and I think as a community we should be living based on those three words our daily lives 100%. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aap sab ki aamad ka bahut bahut shukriya. Aur sabse pehle to aaiye Pakistan ke parcham ko buland karne ke liye us taraf chalte hain jab parcham lehraya jayega, uske baad baqaida is taqreeb ka aagaaz hoga. बहुत शुक्रिया आप लोगों का. आप लोग सारे यहाँ जमा हुए हैं जश्न आज़ादी की खुशी में, हम सब मिलके सेलिब्रेट कर रहे हैं. तो अभी मैं भी ये कह रही थी कि आप दुनिया में जो लोग मुगुई में, दुनिया भर में, उनको कोई पैगाम दें. मैंने कहा सारे लोग 14 अगस्त मनाते हैं जिस तरह हम यहाँ मना रहे हैं, पूरी दुनिया में माशाल्लाह लोग जश्न आज़ादी मनाते हैं. पाकिस्तानी कौम की ये ब्यूटी है कि जहाँ भी रहते हैं 14 अगस्त ज़रूर मनाते हैं. तो इसीलिए हमने ये एहतमाम किया है. वक्त बहुत ज़्यादा हो गया तो बहुत ज़्यादा हम आगे की तरफ नहीं जाएंगे. सबसे पहले आप लोगों का शुक्रिया एक दफ़ा और अदा करता हूँ. अभी भी आपने कौमी तराना सुना. 24 फरवरी 1949 को 723 तराने लिखे गए पाकिस्तान के लिए. जो तश्कील दी गई थी जमात, उन्होंने शायर अबुल असर मोहतरम हफीज़ जालंधरी मरहूम मकफूर का ये तराना. अस्सलाम वालेकुम. तमाम अहले वतन को जश्न आज़ादी मुबारक हो. हमारे कायदे आज़म रहमतुल्लाह अलैह की
तलस्माती शख्सियत के एक मुखरसी बयान मैं करना चाहती हूँ, मुख्तसर सी, सॉरी। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह का असल नाम मोहम्मद अली जिना था। वो कराची में पैदा हुए और वो बचपन से बहुत ज़हीन थे। वो बहुत मेहनत और लगन से अपनी पढ़ाई करते थे और इसी मेहनत की वजह से इन्होंने लंदन में सबसे आला दर्सगाह से अपनी कानून की डिग्री हासिल की और बहुत ही बड़े वकील बने। कई सालों की मेहनत और कुर्बानियों के बाद आखिर आज़ादी मिली और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान कायम। आप सबको पाकिस्तान का यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। आज हम जो भी हैं और ज़िंदगी में जिस जिस मकाम पे भी हैं, ये सब उस सब्ज हिलाली परचम का कमाल है जिसने हमें एक शख्सियत, एक कौमियत, एक वतन का तसव्वुर दिया। आइए आज हम सब मिल के अपने उन पुरखों को, अपने उन आबाव अजदाद को, अपने उन अजीम लीडरों को जो के पिछली सदी के नामवर शख्सियात हैं और उनका नाम हमेशा तारीख में जिंदा और जावेद रहेगा, उनमें सबसे बड़ी शख्सियत जिसे दुनिया मानती है कि एक मुल्क से एक मुल्क को आज़ाद करना इस मिरेकल, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिना रहमतुल्लाह अलैह। इससे कबल के मैं कुछ लफ्ज मोहतरम दिल मोहम्मद साहब के लिए कहूँ, वही दिल लगी, वही रास्ते, वही मरहले, अपने अपने मकाम पर कहीं तुम नहीं कहीं हम नहीं। एक ऐसी शख्सियत के मालिक थे दिल मोहम्मद साहब। अमीर होना एक बात है, अल्लाह ताला सबको वसत दे, दौलत के साथ दिल का भी होना बड़ा ज़रूरी होता है। आज जहां हम शहनाइयां बजाकर पाकिस्तान की आज़ादी की खुशियां मना रहे हैं, वहीं हम अपनी कम्युनिटी की एक हर दिल अजीज शख्सियत दिल मोहम्मद को भी खराज तहसीन पेश करने का इरादा रखते हैं। क्या कीजिए कि खुशी और गम साथ साथ चलते हैं और इसी का नाम ज़िंदगी है। मैं अपने दिल की गहराइयों से आप सबको आज़ादी की मुबारकबाद पेश करता हूँ। मौत क्या है ज़माने को समझाऊँ क्या, एक मुसाफिर था रस्ते में नींद आ गई। मैंने अब दिल साहब के बारे में उनकी मौत पर फेसबुक में लिखा था कि अल्लाह ने उन्हें दिल खोल कर दौलत से नवाजा था और उसके साथ साथ उन्होंने दिल को दिल भी दिया था कि वो खुल कर गरीबों की मदद करें। मैं अक्सर अशफाक हुसैन साहब के साथ दिल साहब के दफ्तर जाया करता था। कोई ज़रूरतमंद जब उनके कमरे में दाखिल होता था तो दिल साहब एक हाथ से उन्हें अंदर आने को कहते थे और दूसरे हाथ से वो अपनी मेज की दराज से चेकबुक निकाल कर उसे चेक लिखते थे। उन्होंने कभी किसी से ये नहीं पूछा कि वो शख्स वाकईतन ज़रूरतमंद है या नहीं। दिल साहब बेसहारा ख़वातीन और बेवाओं को भी हर दिन मदद करते थे। दरअसल वो ये समझते थे कि गैरों के काम आना इबादत यही तो है। बात दिल साहब की हो रही है तो मुझे भी ये कहना है कि मेरी भी उनके साथ रफाकत जो थी तकरीबन 10-12 साल की थी। उनके लिए मैंने काम भी किया है, बल्कि पाकिस्तान कम्युनिटी के लिए उन्होंने जो ग्रीन डायरेक्टरी निकाली थी कमर्शियल, वो 3 साल तक हमने बड़ी मेहनत से निकाली थी। बहुत इसलिए वो खुश हुआ करते थे कि उसमें पाकिस्तानी कम्युनिटी के बिजनेसमैन के ऐलानात, इश्तहारात और बहुत सारी चीज़ें हम जमा करते थे। कहते हैं कि एक शख्स बनकर न जियो बल्कि एक शख्सियत बनकर जियो, क्योंकि शख्स जब मर जाता है तो मर जाता है, लेकिन जो शख्सियत होती है वो हमेशा ज़िंदा रहती है। ज़िंदगी क्या है बजस शिराज़ा बंदी खाक की, या बिखर जाने का किस्सा या सिमट जाने की बात। अल्लाह ताला का ये भी शुक्र है कि कोविड-19 के बाद आप हम एक दूसरे को जिंदा सलामत देख भी रहे हैं। दिल मोहम्मद साहब के नाम मंसूब की आज की तकरीब ये सबसे
بڑا خراج عقیدت ہے جناب چودھری دل محمد صاحب کے لیے. سب سے پہلے تو دل صاحب کی بات کر لیں. دل صاحب بہت بڑے آدمی تھے اور میں یہ اگر کہوں کہ وہ ولی اللہ تھے تو مجھے کوئی ہیزیٹیشن نہیں ہے. لیکن ایک المیہ بھی ہے ہماری کمیونٹی کا. ہم مرنے کے بعد تقاریر کرتے ہیں, ہم ان کو یاد کرتے ہیں, لیکن ہم ان کو وہ مقام جو ان کا بنتا ہے وہ شاید ان کی زندگی میں نہ دیتے ہیں نہ دینا چاہتے ہیں. اس سلمیے سے ہماری کمیونٹی کو باہر نکلنا پڑے گا. ہمارے جو لیڈرز تھے ان میں حضرت موہنی کا بہت بڑا مقام ہے. انہوں نے جو میسج دیا آج ہمارے پاکستان میں ہمارے حکمرانوں کو اس میسج کو لے کے, قائد اعظم کے ساتھیوں میں ابھی جیسے موہنی صاحب کا کہا گیا, لیکن ان کے ساتھیوں میں لیاقت علی خان جیسے جید لیڈر جو اپنے علاقے کے اس دور کے ایک بہت بڑے نواب تھے, جب پاکستان میں راولپنڈی میں ان کو شہید کیا گیا تو ان کے اکاؤنٹ میں 47 روپے تھے اور ان کا بنیان بھی پھٹا ہوا تھا. اس طرح کے لوگ جو قائد اعظم کے ساتھی تھے انہوں نے مل کر پاکستان جو بنایا. چلا گیا ہے اس کی یاد میں اگر کوئی رو رہا ہے اس کا نام لے کے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑی بلیسنگ کوئی نہیں ہو سکتی, اور وہ بندہ جنتی ہے الحمدللہ. لوگ اس کے لیے اس کے جانے کے بعد رو رہے ہیں. جشن آزادی مبارک. بعد میں رضوان بھائی آپ کا شکریہ, آپ نے دوستوں کو اکٹھا کیا ساتھ لے کے چلے. دل صاحب کا ایک بہت بڑا گھر تھا. 1 جولائی کو وہ انہوں نے گھر بیچ دیا تھا اور 1 جولائی کو وہ ایک چھوٹے گھر میں شفٹ ہو گئے تھے, اور چھوٹے گھر میں شفٹ ہونے کے 26 دن کے بعد وہ اس دنیا سے وفات پا گئے. میرے دوست یہاں بیٹھے, یہ کتنی خوبصورتی کی بات ہے کہ سب دلالی پرچم کے ساتھ جب ہم منسلک ہوتے ہیں تو کنزرویٹو اور لبرل ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں. دس از دا بیوٹی آف مائی کلچر اور پاکستان زندہ باد. اس کے ساتھ ساتھ جتنے یہاں پہ میڈیا کے لوگ بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, سسٹرز بیٹھی ہوئی ہیں, ان کا شکریہ. آپ لوگ اتنی اویئرنیس کریٹ کرتے ہیں پولیٹیکل اس کی حوالے سے, تو لوگوں میں جو ہماری کمیونٹی میں جو اویئرنیس آئی ہے, یہ ظاہر ہے کینڈیڈیٹ کی محنت ہوتی ہے, لیکن جب تک کمیونٹی ساتھ نہ چلے تو نامینیشن جیتنا تو بہت مشکل ہوتا ہے. سو آپ سب کو بہت بہت یوم آزادی مبارک, ہیپی انڈیپینڈنس ڈے. السلام علیکم. اباؤٹ دل محمد صاحب, آئی تھنک ہی ڈیزروس آل دا پریزز دیٹ ہیز بین سیڈ فار ہیم. اٹ ٹرولی ریفلیکٹس, اٹس اے ٹیسٹمنٹ آف این انڈیویجول دیٹ پیپل ریممبر ہیم وین دے پاس اوے. اینڈ آئی تھنک دس از ایگزیکٹلی واٹ وی آر ڈوئنگ. وی آر ریممبرنگ دل محمد صاحب آفٹر ہی پاسڈ اوے, اینڈ دس از اے ٹرو ٹیسٹمنٹ ٹو ہز گریٹ ورک, his sacrifices that he made, so all of us including myself can have a better future in this great country. With that, Pakistan zindabad, Canada zindabad. Shair ne bade khoobsurat andaaz mein kaha hai ke masjid dheh de mandir dheh de jo kuch dhenda ek bande da dil na taami rab dilan vich rehnda. To mera khayal hai ke Chaudhry Dil Mohammad sahab ki jo puri life hai wo logon ki mohabbat aur unki hamdardi aur khidmat mein guzri, Allah taala unko qubool farmaye. اے اللہ رب العالمین, اگر ان کی زندگی میں ان سے کچھ غلطیاں کمیاں کوتاہیاں رہ گئی ہوں تو اللہ رب العالمین اپنے پیارے محبوب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ان کی غلطیوں کو, ان کی کوتاہیوں کو, ان کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے. کچھ جو کچھ دعائیں ہم نے مانگی اللہ ان کو قبول فرما لیجئے, اور جو نہ مانگ سکے وہ بھی قبول فرما لیجئے. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. اور چلے ہم مل کر بولتے ہیں پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد, پاکستان زندہ باد.
अस्सलाम वालेकुम, मैं मियां अबू बकर हूँ। मैं यहाँ पे मिल्टन मॉल के अंदर हूँ और आज हम सेलिब्रेट करें पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे मिल्टन के अंदर। हमारी एक एफर्ट थी कि हम यहाँ पे पाकिस्तान का लार्जेस्ट फ्लैग वेविंग सेरेमनी को ऑर्गेनाइज करें। उसकी रीज़न ये थी कि पाकिस्तानी कम्युनिटी की कैनेडा के अंदर और किसी भी ओवरसीज मुल्क के अंदर कम्युनिटी की एक बड़ी सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूशन है। तो हमारी एफर्ट ये थी आज कि हम इसको रिकॉग्नाइज करवाएं, इसको हाईलाइट करें, और जिस तरह हमारी कम्युनिटी ने एक अच्छा कंट्रीब्यूट इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ के अंदर किया है, आज सारे बाहर निकल के एक लार्जेस्ट फ्लैग वेविंग सेरेमनी के अंदर पार्टिसिपेट करें और पाकिस्तान का मिल्ली तराना गाएं, कौमी नेशनल एंथम गाएं, ताकि हम पाकिस्तान से बाहर फ्लैग वेविंग का सबसे बड़ा इवेंट करें। यहाँ पे हमने बच्चों के लिए ट्विस्टेड बैलून्स, फ्लैश पेंटिंग रखी हैं और हम लोग फ्लैग भी दे रहे हैं, फ्री फ्लैग दे रहे हैं, ये स्टिकर्स दे रहे हैं, एंड देयर गुडी बैग्स फॉर द किड्स। चले पाकिस्तान जिंदाबाद। आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक हो। हम यहाँ पे मिल्टन में इस वक्त रॉयल बैंक के सामने खड़े हैं, फ्लैग सेरेमनी है और बहुत अच्छा लग रहा है, जश्न आज़ादी मना रहे हैं, सारे पाकिस्तानी यहाँ पे हैं और बहुत जोश और जज्बा है। ये जोश और जज्बा हमें हमेशा रहना चाहिए। ये आज़ादी बड़ी मुश्किल से मिली है, ये हर अपने दिमाग की आज़ादी हमारी, इसको संभाल के रखना है। और आप सबको बहुत बहुत ईद मुबारक हो। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, जश्न आज़ादी मुबारक। पाकिस्तान सारी दुनिया में जो मुसलमान है सबको पाकिस्तान जिंदाबाद। थैंक यू। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग सब यहाँ मिल्टन मॉल के पास पाकिस्तान इंडिपेंडेंस डे मनाने आए हैं और बहुत अच्छा इन्होंने सेलिब्रेशंस की हैं, बहुत मज़ा आ रहा है। बच्चे फेस पेंटिंग, बलून्स और सब लोग पाकिस्तान के मिली नगमे में गा रहे हैं, तो हमें बहुत अच्छा लग रहा है। थैंक यू सो मच फॉर ऑर्गेनाइजिंग दिस। पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम। सब पाकिस्तान को, पूरे पाकिस्तानियों को, पूरी दुनिया में रहने वाले पाकिस्तानियों को जश्न आज़ादी मुबारक। हम अपने मुल्क से दूर हैं लेकिन दिलों के करीब हैं। इस मुल्क में रह के भी सब पाकिस्तानी हम एक हैं, हम एक हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। I'm here for the Pakistan celebration. Yeah. I'm here to celebrate for Pakistan. ये 14 अगस्त का यहाँ पे फंक्शन हो रहा है मिल्टन में और खूब रौनक लगी हुई है यहाँ पे। हम लोग भी इंजॉय करने आए हैं इस रौनक में और कौमी तराने गाए जा रहे हैं, लोग बड़े तैयार होके आए हैं और नारे लग रहे हैं पाकिस्तान जिंदाबाद के। और देखें यहाँ और थोड़ी देर में बहुत सारे लोग जमा हो जाएंगे। मेरे साथ राबिया पहली दफ़ा आई हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। आज हम अपना यौम आज़ादी मना रहे हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। कायद आज़म ने जो पाकिस्तान हमें दिया है, हमें उसकी हिफाजत करनी है। अल्लाह पाकिस्तान को हमेशा कायम और दायम रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद, जिंदाबाद। थैंक यू वेरी मच। माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त आपने एक दफ़ा फिर अबू बकर भाई सबसे आगे और मिल्टन कम्युनिटी को जमा करने वाले, माशाल्लाह हर दौर में पहला कदम उठाने वाले अबू बकर भाई, मैं आपको सलाम पेश करता हूँ। इस मौके पर भी आपने हमको याद रखा और सबको फर्दन जो है वो दावत दे के इस महफिल को जो है ना रौनक बख्शी। शुक्रिया अबू बकर भाई, थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान जिंदाबाद। नहीं आवाज़ की बैठी, इतने नारे लगाए इसलिए थोड़ी आवाज़ बढ़ गई है। बहुत अच्छा है, इधर मजमा जमा हुआ है माशाल्लाह, सब इंजॉय कर रहे हैं, सबके चेहरे पर मुस्कुराहट है, बहुत अच्छा इंतज़ाम किया गया, बहुत इंजॉय कर रहे हैं, एवरीबॉडी इज इंजॉयिंग। थैंक यू।
मैं पाकिस्तान के अंदर खड़ा हूँ, जैसे मुझे ऐसे फील हो रहा है कि मैं आज पाकिस्तान में खड़ा हूँ। और इसी तरह मैं कहता हूँ आज हमारे दोस्त मियाँ अबू बकर ने जो यहाँ सेलिब्रेशन कर दी है, मैं कहता हूँ इससे अच्छी सेलिब्रेशन मैंने पूरी अभी तक कनाडा में नहीं देखी अपने पाकिस्तानी और हमारे जितने भी पाकिस्तान के बहन भाई और जितने हमारे बुज़ुर्ग जो यहाँ आए हुए हैं इनका बड़ा शुक्रगुजार हैं हम लोग कि जो इधर आए इन्होंने पाकिस्तान को सेलिब्रेशन के लिए और जिस तरह कर रहे हैं और सारे अपने काम छोड़ के कीमती वक्त निकाल कर इस फंक्शन के अंदर सेलिब्रेशन के अंदर हम खड़े हैं। और ये 14 अगस्त हम लोग यहाँ पाकिस्तान में बना इधर कनाडा में बना रहे हैं और इसी तरह इंशाल्लाह हम लोग बनाते रहेंगे और इसी और पाकिस्तान हमारे दिलों में हमारे दिमागों में हर जगह बसता है और इसी तरह हम लोग पाकिस्तान के लिए हर कदम कदम पे हम लोग खड़े हैं। और पाकिस्तान में जितने भी लोग जितने हमारे पाकिस्तानी भाई हैं जितने पाकिस्तानी भाई यहाँ हैं मैं उन सबका शुक्रगुजार हूँ जो कि इधर आए और उन्होंने ये इस फंक्शन को चार चांद लगा दिए और इसी तरह इंशाल्लाह हम लगाते रहेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। मैं टोरंटो 360 चैनल का साबिर गया का और अक्षय भटिया ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने पाकिस्तानी कम्युनिटी के हर लेवल पे जहाँ पे भी आप जितना भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं पार्टिसिपेट करते हैं, आपने हमेशा भरपूर तरीके से डेकेड से कंट्रीब्यूट करते आ रहे हैं और मैं उसको मियाँ अबू बकर उसको पूरा एक्नॉलेज करता है, रिकग्नाइज करता है, अप्रिशिएट करता हूँ। मैं अपने तवसत से पाकिस्तानी कम्युनिटी जितनी भी हमारी यहाँ पर खड़ी है हम सब आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हर लेवल के ऊपर सब सलाली परचम को फुल तरीके से सपोर्ट किया। और बस मैं यही बताना चाह रहा हूँ कि आज हमने ये एक मेमोरेबल इवेंट यहाँ पे करने जा रहे हैं और जितने लोग भी यहाँ पे हमारे साथ कंट्रीब्यूट कर रहे हैं पार्टिसिपेट कर रहे हैं मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और मैं उन सब का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो कि इन पर्सन आज मौजूद नहीं है लेकिन इन स्पिरिट एंड इन एसेंस उन्होंने हमें सपोर्ट किया इन कैनेडा एंड अराउंड द ग्लोब। सो पाकिस्तान जिंदाबाद।